डिप्टी स्पीकर साहब, आज जो मुझे मौका दिया गया है शॉर्ट डिस्कशन में ऑन द प्रोग्रेस ऑफ इंडस्ट्रियल एंड आईटी सेक्टर इन द स्टेट ऑफ तेलंगाना, इस पर अपनी बात रखने से पहले सब्जेक्ट से हटकर सिर्फ एक मिनट लूंगा और इसके लिए आपकी इजाजत चाहता हूं। वो ये है कि आज दूसरा दिन है और हम सब यहां जमा हुए हैं असेंबली में, तो मैं अपनी पार्टी की जानिब से ये महसूस करता हूं कि सबसे पहले सेकेंड कोविड वेव में जिन जिन लोगों का इंतकाल हुआ है, अपनी जानों से महरूम हुए हैं, मैं अपनी जानिब से, अपनी पार्टी के जानिब से, अपनी दिल की गहराइयों से कोविड में जिनकी मौत हुई है उनके अफराद खानदान के साथ अपनी दिली हमदर्दी का इजहार करता हूं और अपनी जानिब से ताजियत पेश करता हूं। और उसके साथ साथ सेकेंड वेव ऑफ कोविड में जिन जिन लोगों ने अपनी जानिब से कोविड की लड़ाई में अपनी तरफ से जो भी ताउन किया, उन सब का मैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगा। इन पर्टिकुलर द हेल्थ डिपार्टमेंट, द डॉक्टर्स, द नर्सिंग स्टाफ, ऑल द लैब टेक्नीशियंस, ऑल द गवर्नमेंट ऑफिशियल्स, द पुलिस डिपार्टमेंट एंड ऑल द एनजीओस and all and everybody who have contributed from their side for the fight against the COVID. I thank them all on behalf of myself and my party. And I hope that together we all, if another wave of COVID comes, together we all will fight and will make sure that we do the best whatever possible in our capacity. Sir, now coming on to the discussion. Sir, I must say that Telangana state, formed in June 2015 after decades-long struggle, has really turned out to be a success story among states across the country. Under the leadership of Chief Minister Janab K. Chandrasekhar Rao Sahab, the state has made rapid strides across all the sectors, agriculture, industries, and IT services. I must congratulate Janab KCR Sahab for the state's progress and compliment Janab KT Rama Rao Sahab for the achievement in the industries and IT sector in a short span since 2014. The state was facing severe power shortage and power cuts, crop holidays and power holidays, with industries being the worst hit at the time of the formation. But with the initiatives taken by the TRS government, the state has become power surplus and power cuts have become a thing of the past. The installed power generation capacity of the state has more than doubled from 7,778 megawatts in 2014 to 16,245 megawatts, and the per capita power consumption has gone up from 1,100 units to 2,071 units in the same period. When I say this because this is the biggest achievement. If any industry has to survive, prosper and progress, we need power, and our state has been successful in reaching these targets. That is the reason, Honorable Deputy Speaker, sir, I had mentioned the achievement, and the consumption per capita consumption
which has gone up from 1,110 units to 2,007 units in the same period, is also a very big achievement, I would say. So the initiatives in the irrigation sector, such as Kaleshwaram project, Mission Kakatiya, Mission Bhagiratha, as well as the boost given to the farming sector with many schemes for the farmers, have contributed to the economic growth of the state. 24 into 7 power supply and abundant water supply has given a flip not only to the agricultural sector but also to industries and IT and services sectors. Sir, I have also gone through the note which has been tabled. It's a very big two big notes, sir. And I have seen the achievements. I have gone through the detailed note given. And I would say, sir, it would have been rather better if we would have had two separate discussions. But we have taken these two. One is for the IT and other is for the industries. Both have been clubbed together. A real justice would not be given if short time is given. So I request the Honorable Deputy Speaker Sahab, thoda sa waqt agar zyada dete hain to dono pe tafseeli achievements ko hum dekh sakte hain. If I go through the note, progress of industries and IT sector in Telangana state, sir, sabse pehle IT promotions mein hum dekhte hain, to jab hum padhte hain to humko fakhr hota hai apni riyasat par aur naaz hota hai apni riyasat par ki hamari riyasat ne kis tezi ke saath ترقی کر دی گئی اور اس میں سارے تفصیلات ہیں آئی ٹی پروموشن کے تعلق سے and also one important thing which I had noticed is that for the first time in the history of IT evolution in India Hyderabad crossed Bengaluru for two quarters in IT estate space consumption no other metro has done it for decades since Bengaluru took the first mover's advantage as a result Hyderabad rose up to number one in the City Momentum Index, replacing Bengaluru as per the JLL report. Iske liye bhi mubarakbad deta hoon main hukumat ko. Aur phir aage badhkar bhi hum dekhte hain, the government of Telangana has focused on expanding IT in tier 2 towns, including Warangal, Karimnagar, Khammam, Mehboobnagar, Siddipet, Nalgunda, Nizamabad. Aur uske bhi tafseelat pure diye gaye hain. Iske liye bhi mubarakbad deta hoon. T-Hub is doing this in collaboration with Telangana Innovation Partners, which includes TSIC, WE Hub, T-Work, RICH, and TASC, and other innovation stakeholders in India. Is mein sari tafseelat aapne di hain, aur TASC ke baare mein bhi aapne kaha ki kitne students aur kitne colleges ke saath aapne tie-up kiya. 918 colleges have been empaneled over the last 7 years with TASC. Iske liye bhi I congratulate. TASC conduct 80 plus type of technical, non-technical and essential skill program for students to train them in latest technology, essential skills and make them job ready. In the last 7 years, 307,847 students have been trained by TASC. In addition, this have skilled 5,200 youth under finishing school programs and all the other details have been given in this note by the Honorable Minister Saab. Sir, I will say this when I give you a mubarakbadi, then with that, I will try to give this to this thing too, and I will do it again today. That is that you حیدرآباد میں ترقی آ رہی ہے لیکن حقیقی جو حیدرآباد ہے جس کو پرانے شہر کا نام دیا گیا آج اس کے اطراف و اکناف میں بھی ہم چاہتے ہیں کہ ایسا کچھ کام ہو چاہے وہ ٹاسک کا کام ہو یا چاہے وہ ٹی ہب کا کام ہو یا پھر آئی ٹی پروموشنز کا ہو ہم چاہتے ہیں کہ حیدرآباد پرانے شہر کے اطراف میں بھی یہ چیزیں پیدا کی جانی چاہیے ہم
जब आपकी इस तरक्याती काम और आपके अच्छे काम की तारीफ करते हैं, ताईद करते हैं, तो उसके साथ ये भी मुतालबा करते हैं कि बरसा बरस से पुराना शहर नजरअंदाज हुआ। और जब मैं पुराने शहर की बात करता हूं तो कोई ये ना समझे कि मैं सिर्फ मुसलमान की बात कर रहा हूं, नहीं, मैं पुराने शहर में रहने बसने वाले हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई और दूसरे सारे मजहब के लोगों की नुमाइंदगी कर रहा हूं, क्योंकि आज वो भी चाहते हैं कि वो भी तेलंगाना और हैदराबाद की तरक्की के हिस्सेदार बने। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप उनको भी मौका देंगे। और फिर जब हम देखते हैं मिनिस्टर साहब का नोट जब मैंने पढ़ा तो पेज नंबर 3 पर उन्हें सारी तफसीलात बयान की, इन द लास्ट 7 ईयर्स वी हैव वन द फॉलोइंग अवार्ड्स एंड रिकग्निशंस, देर आर मेनी अवार्ड्स, एशिया बुक रिकॉर्ड, साइमल्टेन ट्रेनिंग ऑफ मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट अक्रॉस तेलंगाना, एफटेक 2.0 प्रोग्राम, SKOCH ऑर्डर ऑफ मेरिट ऑफ FD एन FH प्रोडक्टिव प्रोग्राम, रूट्स टू विंग, ये सारी, इसके लिए भी मुबारकबादी देता हूं मैं। और वी हब के ताल्लुक से भी कि वी हब थ्रू इट्स एडवाइजरी सर्विसेज वर्किंग विद द स्टेट गवर्नमेंट्स, अर्बन, रूरल एंड ट्राइबल वेलफेयर डिपार्टमेंट टू स्केल अप एंड नर्चर एंटरप्रेन्योरशिप अमॉन्ग द वुमेन फ्रॉम द SHGs एंड ट्राइबल एरियाज। और इसमें तफसीलात और भी दी गई हैं। मैं आपसे कहूंगा और आपसे दरखास्त करूंगा कि माइनॉरिटी वेलफेयर डिपार्टमेंट को भी इसमें शामिल कीजिए, मुस्लिम वुमेन को भी इसमें इंक्लूड कीजिए। अगर आप मौके देंगे तो मैं समझूंगा कि एक बराबर के हिस्सेदार बनाएंगे। और अगर मैं आज यहां पर खड़े होकर अगर पुराने शहर की आवाम को हिस्सेदार बनाने की बात कर रहा हूं और अगर मुसलमानों को इसमें हिस्सेदार बनाने का मुतालबा कर रहा हूं तो इसलिए कह रहा हूं क्योंकि कोई भी मुल्क, कोई भी रियासत, कोई भी शहर उस वक्त तक तरक्की याफ्ता नहीं बन सकता, कामयाब नहीं हो सकता जब तक कि उसके शहर या उसके मुल्क या उसकी रियासत के हर शहरी को इस बात का एहसास ना दिला जाए कि तुम भी शरीकदार हो, तुम्हें भी शरीक किया जा रहा है, इस तरक्की का हिस्सेदार बनाया जा रहा है। अगर हम एक हिस्से को इग्नोर कर हम समझेंगे कि हमने तरक्की हासिल कर ली, कामयाबी हासिल कर ली, तो वो कामयाबी नहीं होगी। कामयाबी में हर एक को हिस्सेदार बनाना ये आपकी, हमारी, सबकी जिम्मेदारी है। और फिर तेलंगाना स्टेट इनोवेशन सेल के बारे में भी तफसील दी गई, काफी तफसीलात हैं और उस तफसील में भी जाना चाहता हूं लेकिन वक्त नहीं है। डिजिटल तेलंगाना के ताल्लुक से भी यही कहूंगा कि 4000 स्कूल्स हैव बीन डिजिटलाइज्ड थ्रू TS क्लास प्रोग्राम। मैं आपके जरिए मिनिस्टर साहब से यह दरखास्त करूंगा कि एटलीस्ट जितने स्लम्स हैं हैदराबाद में, ओल्ड सिटी में हो चाहे न्यू सिटी में हो, स्लम्स हैं, एटलीस्ट एक 5 घंटे या 4 घंटे फ्री वाईफाई उनको दीजिए, इस वास्ते कि कोविड की वजह से स्कूल्स बंद थे, ऑनलाइन क्लासेस हो रही थी और वाईफाई नहीं होने की वजह से या उनकी गुर्बत की वजह से वो ऑनलाइन क्लासेस से भी इस्तेफादा नहीं उठा सके। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा। और फिर अगर जब आगे बढ़ते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स, EV और ESS अपडेट्स के ताल्लुक से भी सारी तफसीलात दी गई हैं, मैं इसके लिए भी हुकूमत को मुबारकबाद देता हूं कि टोटल एम्प्लॉयमेंट जनरेटेड इन EMC एंड अदर नोटिफाइड पार्क्स वॉज अराउंड 29,000 पीपल। इट्स अ वेरी बिग अचीवमेंट। और फिर आगे बढ़कर इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर्स जो 912 एकर्स पर ECT महेश्वरम में है, इसके ताल्लुक से जो ला रहे हैं, मैं आपसे मुतालबा करूंगा, दरखास्त करूंगा कि महेश्वरम में ज्यादा लोग आना नहीं चाह रहे हैं। क्यों नहीं आना चाह रहे? इफ आई एम रॉन्ग आई मे बी करेक्टेड, सब्जेक्ट टू करेक्शन, कि ज्यादा लोग आना नहीं चाह रहे तो हमको उनको लाना होगा वहां पर। सिर्फ एक विप्रो आगे बढ़कर आए थे और दूसरे भी लोग आ रहे हैं, लेकिन मैं चाहता हूं कि ज्यादा से ज्यादा लोग इस महेश्वरम के कॉरिडोर में भी आए, क्योंकि महेश्वरम ओल्ड सिटी के करीब है। फिर शमशाबाद का भी आपका एक जोन है, वहां पर भी
आ रहे हैं लोग, मैं ये नहीं कहूंगा कि नहीं आ रहे हैं, लेकिन और ज्यादा से ज्यादा लोग वहां पर आए और उनके लिए जो भी तावुन होना है वो तावुन हमारी तरफ से देंगे तो अच्छा होगा। तेलंगाना फाइबर ग्रिड कॉरपोरेशन के ताल्लुक से भी तफसीलात दी गई हैं, टी वर्क्स के ताल्लुक से भी, और फिर आगे बढ़कर हम देखते हैं तो मी सेवा ऐप फोलियो के बारे में, टी वैलेट समग्र वेदिका के ताल्लुक से, टी सैट के ताल्लुक से, ये सारी तफसीलात देखने के बाद बड़ी खुशी होती है कि हम बहुत तेजी के साथ आगे बढ़ रहे हैं। और फिर डिजिटल मीडिया विंग पोर्टल, सोशल मीडिया, ओपन डेटा, इंफ्रा एंड कम्युनिकेशन विंग, ये सारी चीजों को देखा हूं और पढ़ा हूं और मुझे काफी खुशी होती है। और फिर जब हम इंडस्ट्रीज पर भी आते हैं और जब देखते हैं तो एमएसएमईज के ताल्लुक से भी तफसीली रिपोर्ट दी गई है, मैं इसके लिए भी हुकूमत को मुबारकबाद देता हूं कि आप मौसर अंदाज में काम कर रहे हैं, फूड प्रोसेसिंग सेक्टर में भी आप काम कर रहे हैं। और पेज वन के नोट में स्पेशल इंसेंटिव अप्रूव फॉर इंडस्ट्रीज टू सेटअप इन स्पेशल फूड प्रोसेसिंग जोन्स विद एडिशनल प्रोविजंस फॉर एससीज, एसटीज, माइनॉरिटीज, वुमेन एंटरप्रेन्योर्स एंड फार्मर ग्रुप्स, इस ताल्लुक से कहा गया है। मैं मिनिस्टर साहब से दरखास्त करूंगा कि जब आप हमारी इस बहस का जवाब देने के लिए खड़े होंगे तो माइनॉरिटीज के ताल्लुक से आपने कहा कि इंसेंटिव्स दिए गए हैं, तो बराए मेहरबानी माइनॉरिटीज की तफसीलात अगर हमको पेश करेंगे और अगर हम इस पर ज्यादा बात करेंगे तो माइनॉरिटीज में और ज्यादा अवेयरनेस भी आएगा इससे। और आज हमारे इतने अच्छे प्रोग्राम्स हैं, सारी कामयाबी के बाद मैं एक बात कहूंगा और इसको तनखीद ना कहें, इसको क्रिटिसिज्म में ना लें, इट्स अ कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म विच आई एम गिविंग, कि जब हम नोट पढ़ते हैं तो पता चलता है, और मुझे यह बात कहते हुए कोई शर्मिंदगी भी नहीं है कि नोट पढ़ने के बाद मेरे मालूमात में भी इजाफा हुआ कि कितना काम हो रहा है। तो इसका मतलब यह है कि हम अपने काम को जिस तरीके से पब्लिसिटी करनी चाहिए, अवाम तक पहुंचाना चाहिए, हम उसमें कहीं पर चूक रहे हैं। और हमारी बात को और अवेयरनेस के साथ और शिद्दत के साथ और जोर के साथ बताना होगा कि ये सारी चीजें मौजूद हैं, आप इससे फायदा उठा सकते हैं। और जब तक हम ये प्रोग्राम्स नहीं करेंगे, मालूमात नहीं देंगे, तो शायद मालूम नहीं होगा। और उसके साथ अगर फिर जब हम आगे बढ़ते हैं तो नेक्स्ट पेज में लिखा था स्टेट गवर्नमेंट इज फैसिलिटेटिंग क्रिएशन ऑफ माइक्रो एंटरप्राइजेस एंड अपग्रेडेशन ऑफ एग्जिस्टिंग माइक्रो एंटरप्राइज अंडर अ सीसीएस स्कीम विद एमओएफपीआई, मोर देन 8,000 एंटरप्राइजेस विल बी प्रोवाइडेड 30% ग्रांट इन एड टू सेटअप दीज यूनिट्स, 35% ग्रांट इन एड, यूनिट्स विद हैंड होल्डिंग सपोर्ट फॉर क्रिएशन ऑफ डीपीआर, अवेलिंग बैंक लोन्स, प्रोक्यूरमेंट ऑफ इक्विपमेंट एंड मार्केटिंग लिंकेज, 1,071 यूनिट्स आर ऑलरेडी अंडर फैसिलिटेशन अंडर विच स्कीम, मोर ओवर 6,307 SHG बेनिफिशरीज हैव बीन प्रोवाइडेड सो फार विद स्पीड सीड कैपिटल ऑफ 40,000 ईच टू एस्टैब्लिश माइक्रो फूड प्रोसेसिंग एंटरप्राइजेस अंडर द स्कीम। मैं चाहूंगा कि इसमें भी अखिलियतों को, माइनॉरिटीज को, दलित को और दूसरे बीसी बैकवर्ड क्लासेस को भी इसमें बराबर का हिस्सेदार बनाया जाए। मैं एससी एसटीज या बीसीज या बैकवर्ड क्लास या माइनॉरिटीज को जो मराद देते हैं उसके खिलाफ नहीं हूं, लेकिन यहां खड़े होकर यह बात कहना चाहता हूं कि फॉरवर्ड क्लास से भी, हिंदूज में भी कई लोग हैं जो गरीब हैं, पसमानदा हैं, ब्राह्मण्स में भी है जो गरीब है, पसमानदा हैं, आला जात के हैं लेकिन पसमानदा हैं, बैकवर्ड हैं, हमको उनको भी महरूम करना नहीं है, उनको भी बराबर एक इक्वल अपॉर्चुनिटी देना चाहिए। गुर्बत को आज हमको सिर्फ गुर्बत को देखना है, देखना ये एक है, गरीब है तो अगर ये हिंदू भी है, गरीब है लेकिन बीसी में नहीं आता तो हमको आगे बढ़कर उनका उनकी मदद करनी है, हमको ये देखना है। और मैं यही कहूंगा तेलंगाना इंडस्ट्रियल हेल्थ क्लिनिक के बारे में भी, 144 यूनिट्स फॉर हेल्पिंग फॉर प्रियोरिटी रिलीज ऑफ इंसेंटिव इन द लास्ट 3 ईयर्स,
This is also very good achievement. और इसके साथ साथ RICH Research and Innovation Circles of Hyderabad, sir, RICH has forged a partnership with 30 plus research academic institutions, 14 hospitals, 25 plus corporates, 25 plus incubators, 10 plus international entities, and 15 plus association, foundation, and development and agencies. Sir, after reading this, Honorable Deputy Speaker, sir, through you, I would like to request the Honorable Minister, KT Rama Rao Sahab, se, main darkhas karunga, ki aapne yahan pe कई लोगों के साथ पार्टनरशिप की है, 25 दवाखानों के साथ की है. पुराने शहर में हमारे दो बड़े दवाखाने हैं. अगर आवाम की खिदमत के लिए और पुराने शहर के लोगों के लिए, हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई, किसी के लिए भी, अगर हम कोई पार्टनरशिप अगर हमारे हॉस्पिटल्स के साथ भी करते हैं, तो हम अपने हॉस्पिटल्स को रियासत की तरक्की के लिए